ये एक ऐसा जानवर है जिससे शेर की भी फटती है और इसे दुनिया का सबसे निडर जानवर कहा जाता है। सुबह उठते ही इसका पहला मिशन होता है ऐसी मुसीबत मोल लेना जिससे कोई छत्ते से, जहां हजारों डंक खाने के बाद भी ये सिर्फ शहद का स्वाद लेता है। इसकी बदतमीजी की हद देखिए, ये हाथियों के पैरों के नीचे आकर भी वापस खड़ा हो जाता है और शेरों के झुंड से अकेला भिड़ जाता है। और जब भूख लगती है तो ये सबसे जहरीले बिच्छू और सांपों को अपना नाश्ता बनाता है। कोबरा का जहर इसे मारता नहीं बल्कि इसे 2 घंटे की गहरी नींद में सुला देता है। और जानते हो सबसे अजीब बात क्या है? जैसे ही जहर का नशा उतरता है ये फिर से निकल पड़ता है अगले दिन मरने का एक नया तरीका ढूंढने। वैसे ये जंगल का गुंडा आपको कैसा लगा?